हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज का वीडियो का टॉपिक होने वाला है टाइमिंग चेन असेंबली के ऊपर। ये टाइमिंग चेन असेंबली पल्सर BS6 का है। अब बजाज के जितने भी बाइक आते हैं BS6, उसमें सारे में साइलेंट टाइमिंग चेन का इस्तेमाल किया गया है। ये BS6 बाइक का है पल्सर। ये ड्राइविंग स्पॉकेट DK 10 68 MRP है 103 रुपये। टाइमिंग चेन, ये साइलेंट टाइमिंग चेन है, देख सकते हैं। इसका पार्ट नंबर है PD 511084, MRP है 245 रुपये। ये है कैम स्पॉकेट, पार्ट नंबर है JE 511237, MRP है 71 रुपये। ये है टाइमिंग चेन गाइड, पार्ट नंबर है 36DH 4245, 160 रुपये। चलिए अब आपको हम दिखाते हैं पैकेट से निकाल के सारे पार्ट्स को। ये टाइमिंग चेन आप देख सकते हैं, क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। ये टाइमिंग चेन गाइड, कैम स्पॉकेट और ड्राइविंग स्पॉकेट। इस ड्राइविंग स्पॉकेट में आप कोई भी कट नहीं है। BS3 BS4 में कट आता था, आप देख सकते हैं। इस स्पॉकेट में ये पिन का कट आता था। और एक और डिफरेंस है इसमें, BS6 वाली स्पॉकेट छोटी है BS4 और BS3 वाली से, आप देख सकते हैं डिफरेंट। आप फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। थैंक यू।